और बकरी पाला करो, क्योंकि बकरी पालना हुजूर की सुन्नत है। हुजूर ने फरमाया जन्नती जानवर है बकरी। बकरी पालने से आजिज़ी पैदा होती है। अल्लाह का कोई नबी ऐसा नहीं हुआ जिसने बकरी ना पाली हो, हर नबी ने बकरी पाली। और हुजूर ने कयामत के करीब भी सबसे बरकत वाला माल जो फरमाया वो बकरी को फरमाया। फरमाया कयामत के करीब एक इंसान का सबसे कीमती सरमाया उसकी बकरियां होगी, और वो अपना ईमान बचाने के लिए उन बकरियों को पहाड़ी पर ले जाएगा और अपना ईमान बचाएगा। इस मफहूम की कई हदीसें मिलती है। अगर हो सके तो बकरी पालो, अल्लाह ने जगह दी, लेकिन बकरी पालो तो पड़ोसी को नुकसान मत दिया, क्योंकि बकरी पालना सुन्नत हो सकता है लेकिन पड़ोसी को नुकसान पहुंचाना ये तो हराम है। तो एक ऐसी सुन्नत जिसकी ताकीद नहीं है उसके लिए पड़ोसी को तकलीफ देना